अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहीज़ किचन। आज हम बनाएंगे गुड़ और सूंठ के लड्डू, जिसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। सबसे पहले सूंठ का पाउडर 3 बड़े चम्मच, 1 छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर, 1 छोटा चम्मच काली मिरी पाउडर, 1 छोटा चम्मच अजवाइन पाउडर और 8 से 10 लौंग का पाउडर, आधा छोटा चम्मच कलौंजी। कलौंजी के दाने हम अक्के रखेंगे, इसका पाउडर नहीं करेंगे। गुड़, और यहाँ पे मैंने जो लिया है वो ऑर्गेनिक गुड़ लिया है। आप सादा गुड़ भी ले सकते हैं, बट मैंने ऑर्गेनिक लिया है क्योंकि मैं ऑर्गेनिक चीज़ें ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। और हनी भी 1 टेबलस्पून लिया है, पर जब हम लड्डू बनाएंगे उस हिसाब से। एक बोल लेते हैं। सबसे पहले हम उसमें ऐड करेंगे गुड़, और फिर हम धीरे धीरे बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करना स्टार्ट करते हैं। बेसिकली जिनको सर्दी, खांसी, कफ़ ऐसी प्रॉब्लम्स जो होती है, जिनकी इम्यूनिटी लो होती है, उसके लिए हम लोगों ने ये बनाया है। ये कॉमनली कोई भी यूज़ कर सकता है। दिन में आप मॉर्निंग में एक और शाम में एक ले लीजिए। आपकी कफ़ की, सर्दी की, जो खांसी की प्रॉब्लम होगी वो 2-3 दिन में ही ख़त्म हो जाएगी। इवन जो छोटे बच्चे हैं उनको भी दीजिए। अब आप इस तरीके से हाथ से इसको मिक्स कर लीजिए अच्छे से, ताकि इसके अंदर अगर कोई सा लम्स हो या गुठली कहीं गुड़ की रह गई हो तो वो भी अच्छे से दबा के मसल लीजिए उसको, और मिक्स कर लीजिए बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स को। सब मिक्स करने के बाद आप फिर से एक बार चेक कर लेना कि कोई लम्स ना हो। जब सब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इस स्टेज पे हम हनी ऐड करेंगे, बट हनी हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। हनी अगर ज़्यादा हो गया तो लड्डू ऐसे एकदम पतले होने लगेंगे और लड्डू बनेंगे नहीं बराबर से। सो हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे, एकदम से ऐड नहीं करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम सारा हनी ऐड कर लेंगे और फिर चेक करेंगे इसको कि लड्डू हमारे बराबर बन रहे हैं या नहीं बन रहे। ये सिर्फ बड़ों के लिए नहीं है, अगर आपके घर में छोटे बच्चे भी हैं तो उनको छोटे साइज़ के लड्डू बना के दीजिए। कुछ बच्चे खाने के लिए नाटक भी करते हैं क्योंकि इसमें सूंठ वगैरह है, तो आप एक ट्रिक यूज़ कर सकते हैं इसमें कि आप चॉकलेट का रैपर ले लीजिए, उसके अंदर छोटे छोटे गोलियां बनाइए और चॉकलेट्स की तरह बनाकर डब्बे में भर दीजिए। बच्चे इसे शौक से खाएंगे। चेक कर लीजिए इस तरीके से। देखिए अब ये बनने लग गए लड्डू, कहीं से ऐसे फूट नहीं रहे हैं या ऐसे पतला नहीं हुआ है, एकदम बैटर, एकदम परफेक्ट लड्डू बन रहा है। आप इसे कहीं भी जाए, ऑफिस जाते टाइम पे या कहीं बाहर भी जा रहे हो तो आप पॉकेट में डब्बे में कैरी कर लीजिए। इससे आपको बेनिफिट ही मिलेगा। इससे आपकी हेल्थ को कोई नुकसान नहीं होगा, डाइजेशन प्रॉब्लम नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, सारी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाएंगे। सो आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वो कहते हैं ना कि हेल्थ इज़ वेल्थ। सो आप ज़रूर ट्राई कीजिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। आपके लिए लाते रहेंगे हम ऐसे हेल्दी टेस्टी रेसिपीज़। थैंक यू सो मच।